गाइस आज हम लोग करने वाले हैं डेजर्ट ईगल चैलेंज इन लोन वुल्फ। और मेरा नेट ठीक से काम नहीं कर रहा है, नहीं काम कर रहा है गाइस। और ये बंदा यहीं पे, और इस बंदे को हेडशॉट मारने की कोशिश, पर बंदा बच गया है फिलहाल तो बचते हुए। 67 का हेड पड़ा। आजा बाहर आजा। और ये बंदा वहां पे, और ये बंदे का काम तमाम।